সেটা কি রূপে সম্ভব মাধব? আপনার জন্ম তো অনেকে তাদের জীবদ্দশায় দেখেছে। আপনার মাতাও এখনো জীবিত, যার গর্ভ থেকে আপনি জন্মেছেন। আপনি চিরন্তন আর অবিনশ্বর কি রূপে হতে পারেন? তুমি কেবল শরীর দেখছ, আর আমি আত্মার কথা বলছি। আমার অনেক জন্ম হয়েছে পার্থ, আমি অনেক অবতার রূপ ধারণ করেছি, অনেক প্রকার শরীর ধারণ করেছি আমি, আর এই মৃত্তিকায় মিশে গেছি। আর আগামীতেও আমি বারংবার জন্ম নেব। संग्राम की विश्व के कल्याण সময় থাকতে চিনে নে রে কন্যা মে তোর মুক্তি, মিছে মায়ায় কেন করিস উল্টা পাল্টা যুক্তি, ও তুই করিস রে কুযুক্তি রে। হাসি কান্নার এই যে খেলা ভাঙবে রে তোর মেলা, 3.5 হাত মাটির বিছানো হবে তোর শেষ খেলা। ওরে কপাল মন্দ যা নিঃশ্বাস তার বেঈমান, এক পলকে লাশ বানাইয়া কাইরা নিবে মান। কাঁদবি তখন একলা ঘরে, জবাব দিবি কারে? সবাই তোরে বিদায় দিয়ে আসবে নিজের ঘরে। পাগল মন ওরে ও ভোলা মন, নিঃশ্বাস বন্ধ হলেই সব শেষ রে মন আমার। হিসেব নিকেশ বন্ধ হবে, মিটবে সব আধার। কালকে যারে দেখলি হাসতে আজ সে মাটির ঘর, এক নিমেষে আপন মানুষ হইয়া গেল পর। নিঃশ্বাস বন্ধ হলেই সব শেষ, সব শেষ, সব শেষ, সব শেষ রে। নিঃশ্বাসটাই তো সব, দম ফুরালে কেউ নাই, একলা আসলি একাই যাবি। तू जन्मों की योजना रचता है पर कल की कोई खबर नहीं, एक सांस जो रूठी महाकाल की तो फिर मिट्टी का कोई घर नहीं। संसार की सभी चतुर चालाकियां पल भर में केवल एक मजाक बनेंगी। त्रिकालदर्शी महादेव की इस अदालत में केवल सत्कर्मों की साख बचेगी। भविष्य का ताना बाना ये चंचल जीव रात दिन सदा ही है बुनता, पर अपने अंतस में गूंजती काल की पदचाप को कभी नहीं सुनता। बैंक खातों और संपत्तियों के विस्तार में पूरी आयु ही गंवाई, पर इस क्षण भंगुर प्राणवायु की रक्षा में कोई निधि काम न आई। एक निमिष मात्र में ढह जाता है अहंकार का वो गगनचुंबी ऊंचा महल, जब महाकाल के पावन न्याय से थम जाती है जीवन की सारी चहल पहल। जय दिव्य गीता स्वर, जय दिव्य गीता स्वर। नासिका से बहने वाली ये अदृश्य वायु ही जीव का एकमात्र सहारा, जिसके छूटते ही शून्य हो जाता है संसार का ये सुंदर दृश्य सारा। मनुष्य समझता है कि वो अपने बाहों
फूस का सारा पौरुष ढरा। कच्चे धागे से भी पतली है इस भौतिक जीवन की संपूर्ण दृश्य डोर, जिसका अंतिम सिरा बंधा है केवल श्मशानवासी महादेव की ओर। मन में कड़वे प्रतिशोध और शत्रुता की आग तूने वर्षों से पाली। वो चिता की पहली लपट के छूते ही हो जाएगी पूरी तरह खाली। अपनों को नीचा दिखाने के लिए जो कपट के जाल थे तूने बुने, वे सारे कुटिल विचार अंत समय में केवल तेरी रूह ने ही सुने। क्षमा और करुणा का सीधा मार्ग छोड़कर तूने केवल बैर को चुना। इसीलिए जीवन के इस अंतिम मोड़ पर तूने केवल दुख का ताना बुना। जय दिव्य गीता स्वर, जय दिव्य गीता स्वर। न्यायालय के चतुर तर्कों और मुकदमों का दंभ यही धरा रह जाएगा। जब धर्मराज की उस गुप्त बही में तेरा वास्तविक लेखा जोखा आएगा। संसार को ठगने वाली वो कुटिल बुद्धि तब क्षण भर काम नहीं करती। त्रिलोकीनाथ के सम्मुख तो साक्षात मृत्यु भी थर थर है डरती। चिता की पवित्र भस्म बनते ही वजूद का सारा कोरा अभिमान टूटेगा। इस स्वार्थी और मतलबी दुनिया का हर एक भ्रम तब पूरी तरह छूटा। सगे संबंधी केवल तेरी छोड़ी हुई भौतिक तिजोरियों को रात दिन गिनते, और महाकाल को केवल अंतस में संचित निश्चल अनुराग को है चुमते। माटी के सिक्कों से कभी आत्मा का कल्याण संभव नहीं हो पाता। शिव की अनन्य लगन के बिना जीव केवल घोर कष्ट ही है पाता। संसार के इन झूठे तराजू का माप आज पूरी तरह व्यर्थ हुआ। महादेव के पावन चरणों में आकर ही जीवन का असली अर्थ हुआ। जय दिव्य गीता स्वर। मिट गया संसार का सारा कोरा गंभ और जागा पावन आत्म विवेक। त्रिनेत्रधारी की शाश्वत शरण में सत्य नजर आया केवल और केवल एक। प्राणवायु के इस अंतिम सत्य को जानकर मन का सारा संशय छूटा। चितावासी की इस पावन शरणागति में मेरा झूठा घमंड अब टूटा। सहज में राज्य के इस जागृत मार्ग पर परास्त हुआ विकराल काल। दिव्य गीता स्वर के पावन सुरों में प्रकट हुए स्वयं महाकाल। सांस छूटी और माया टूटी, क्षणभंगुर तन और शिव में मम। जय दिव्य गीता।